फिर से एक नया वीडियो में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अगरबत्ती मशीन का ऑल पार्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं, मैं एक अगरबत्ती बिजनेसमैन हूं। तो मैं अगरबत्ती का काम करता हूं दोस्तों। और ऊपर वाला के मदद से बहुत अच्छा चलता है दोस्तों, और बहुत अच्छा बिजनेस भी है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आप लोग को कोई भी इंक्वायरी हो दोस्तों, या फिर कोई सा भी दिक्कत हो, या कहीं जॉब कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं दोस्तों, अच्छा ये बिजनेस है दोस्तों। करना है दोस्तों, तो मैं कांटेक्ट नंबर अपना डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा दोस्तों। आप वहां से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, व्हाट्सअप कर सकते हैं। फेसबुक आईडी दे दूंगा, फेसबुक कर सकते हो। जहाँ तक होगा मैं आप लोग को हेल्प करूंगा दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं आप लोग को कौन सा पार्ट्स का क्या नाम है दोस्तों। और दोस्तों, और मेरा वीडियो को सब्सक्राइब कर ले और लाइक कर दे और कमेंट कर दे दोस्तों। इससे क्या होगा, सब्सक्राइब करने से आपको ये होगा कि जब भी मैं नया वीडियो बनाऊंगा किसी रिलेटेड, तो आपको वीडियो मिल जाएगा। लाइक करने से ये होता है दोस्तों कि मेरे को पता चलता है कितना आदमी मुझे ये वीडियो ये सब पसंद कर रहा है। कमेंट से ये होता है कि जिस तरह का सवाल रहता है उसका मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। आप एक बार लाइक कमेंट करिए, फिर उसके बाद देखिए आपका जवाब मिलेगा जो भी पसंद रहेगा। चलिए दोस्तों, आप बताते हैं आप लोगों को। सबसे पहले शुरू करते हैं। ये दोस्तों, ये आपका मशीन का, ये आपका डाई है। डाई ये 3 mm का। ये दोस्तों 3 mm का डाई है दोस्तों। 3 mm का डाई। देखिए, ये सोहम कंपनी का मैं मशीन यूज करता हूँ। ये 3 mm का डाई है। इससे दोस्तों जितना मोटा बत्ती आपको बनाना है वो डाई पे डिपेंड करता है। कितना पतला बत्ती बनाना और कितना मोटा बत्ती बनाना, ये डाई का काम है। ठीक है दोस्तों। तो आप लोग को डाई के बारे में समझ में आ गया हो क्या काम है इसका। ये धीरे धीरे पुराना होता है, तो इसके अंदर से थोड़ा सा इसका होल जो है वो बड़ा हो जाता है, और थोड़ा बत्ती मोटा होने रहता है, तो काउंटिंग थोड़ा कम आता है। ठीक है दोस्तों। तो अगला जो है वो आपका दोस्तों, ये आपका सोहम कंपनी में जो रहता है, ये इससे ऑयल जो है वो आते जाते रहता है, जिसकी वजह से पिस्टन हीट नहीं हो पाता। ठीक है दोस्तों। और क्या है कि बहुत सारा मशीन कम दाम का भी रहता है, तो वो वियतनाम चाइना का रहता है। तो उसमें क्या होता है कि ये कूलिंग वाला नहीं रहता, वो खुद से डालना पड़ता है। लेकिन ये सोहम कंपनी में जो है, ये कूलिंग ऑयल सिस्टम दिया हुआ है। इससे बहुत फ़ायदा है। इससे फ़ायदा ये है कि आप लोग को ऑयल डालना नहीं पड़ेगा बार बार, मिनट मिनट पे। और दूसरी बात, आपका वो पिस्टन भी बहुत अच्छा रहेगा, थोड़ा अच्छा टाइम तक चलेगा। तो ये कूलिंग ऑयल का है। ये दोस्तों आपका मशीन के अंदर रहता है, ये लाइनर है दोस्तों। जहाँ से आपका मतलब ये जगह से मसाला, जो ऊपर का वो मसाला जिसमें डला हुआ रहता है, उससे मसाला ऊपर से ढकेल के इसमें डालता है। और इधर से दोस्तों पिस्टन आता है दोस्तों, इस तरह। तो इधर से पिस्टन आता है, तो यहाँ से मसाला आता है, ये इधर ढकेलता है, जो आपका जाता है डाई और रॉकेट के द्वारा काटे, और डाई के द्वारा वो मसाला से बत्ती बन के निकलता है। ये रॉकेट है दोस्तों। ये रॉकेट भी दोस्तों बोड़ा पे ये डाई चेंज होता है दोस्तों। ये आपका समझ में आ गया दोस्तों। ये आपका पिस्टन है दोस्तों। ये पिस्टन आपको भी बहुत सारा इसमें भी है। ये पिस्टन जिस तरह आपका अच्छा जितना रखिएगा, यही पिस्टन पे तेल कूलिंग के लिए डलाता है। जितना अच्छा रखिएगा उतना अच्छा काम करेगा। तो ये पिस्टन में भी चलाने का है, बहुत सारा आइडिया है। आप ये इस पिस्टन को एक तरफ से चला लिए, फिर उसके बाद दूसरी तरफ से भी चेंज करके चला सकते हैं। ठीक है दोस्तों। और ये आपका मसाला, जो डब्बा में मसाला डलता है उसके अंदर ये फरफरी लगा हुआ रहता है, इस तरह ये घूमता है, जो मसाला को ढकेलता है लाइनर में। ठीक है दोस्तों। ये इसका काम ये है। ये 2-3 साल पे ख़राब होता है। नहीं तो अगर बाई चांस आप कुछ उसमें वैसा खड़ा चीज़ डाल दिए हो, जो
मतलब ऐसा नट हो, बोल्ट हो, लोहा हो, इस तरह कुछ चल जाएगा तो उससे थोड़ा फिर यहाँ पे मतलब एक वो वेल्डिंग क्या हो जाता है वो थोड़ा ख़राब हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो वो थोड़ा सा फिर वेल्डिंग कराना पड़ता है और कोई बात नहीं है। तो ये इसका काम, ये दोस्तों आपका रॉकेट है, ये रॉकेट है दोस्तों, ये रॉकेट जिससे आप, सॉरी दोस्तों, लंबा रहता है। अभी ये रॉकेट पुराना हो चुका है, नया रॉकेट चेंज कर। तो दोस्तों यही है, बाकी कुछ दिक्कत नहीं है दोस्तों मशीन में, बाकी सब खुद ब खुद आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों आशा करता हूँ आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। पसंद आया दोस्तों तो मेरा वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। और किसी को भी ये बिजनेस करना है, एक बार मुझसे ज़रूर संपर्क करें। आपको A to Z नॉलेज दिया जाएगा, फ्री में आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा दोस्तों। और किस तरह बत्ती बनाना है और कहाँ सेल करना है, कहाँ से उठाना है दोस्तों, सारा नॉलेज दिया जाएगा आपको। ऐसा बिजनेस दोस्तों कहीं नहीं मिलेगा, एक बात तो बता देता हूँ। बात मशीन का दोस्तों, तो मशीन जो है वो 1,20,000 रुपये का आता है। ठीक है दोस्तों, 1,20,000 रुपये का मशीन बैठाइए और कम से कम 30 से 40 हज़ार रुपया महीना कमाइए, कम से कम मैं बता रहा हूँ एक मशीन पे। दोस्तों आप जान गए, आप कितना मैं बताऊँ दोस्तों, आप किसी, अरे दोस्तों मेरे को फ़ोन करें और व्हाट्सअप करें और जानकारी लें। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, बाय।